गाइज आज की वीडियो में हमारे पास है गाइज ये रोल कैप्स गन, जिसमें गाइज इस तरीके से रोल कैप्स को गाइज लोड करके इससे गाइज हम इस तरीके से इसको ट्रिगर दबाते हैं, तब इसके गाइज एक धमाका होता है इस तरीके से। और गाइज इसका गाइज वीक पॉइंट उसके गाइज जब ये गाइज रोल कैप्स खत्म होती है तब गाइज यूज नहीं कर सकते। और इसके गाइज इससे गाइज ये ट्रिगर होता है, गाइज ये मुड़ जाता है, इसके बाद ये गाइज नहीं चलती नहीं, फिर ये खराब हो जाती है। लेकिन आज के वीडियो में हम गाइज एक ऐसे गाइज गन बनाने वाले हैं जिससे गाइज अनलिमिटेड गाइज हम चला सकते हैं। मैं नहीं मानता। और ये रही गाइज हमारी बेसिक पटाखा गन, जिससे कि देख सकते हो। और इससे गाइज लोड करने के लिए आपको इस तरीके से माचिस लेनी है, और इसके गाइज इस किले के ऊपर का जो मसाला होता है इससे गाइज इस तरीके से इसके अंदर भर देना है इस तरीके से। और गाइज आपको जितना गाइज तेज धमाका करना है उतना ही गाइज आप बारूद डालें। और गाइज नॉर्मल धमाका करने के लिए आपको कम से कम 3 से 4 तीलियों के बारूद से काम चल जाएगा। और अगर आपको धमाका ज्यादा करना है कम से कम 10 या 15 तीलियों का बारूद डाले, जिससे गाइज ये कम से कम छूतली बम से भी ज्यादा इसकी गाइज आवाज क्रिएट होगी। तो चले गए दोनों को सलाह के देते किसमें गाइज आवाज़ सबसे तेज आती है। और वीडियो को आप मिलते हैं और इसका लाइक का बटन जरूर से दबाना, चैनल को सब्सक्राइब करना। चले गए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। चलो चलो चलो। तो गए चले गए सबसे पहले गए हम इस रोल कैप्स गन के आपको आवाज़ सुनाते हैं। तो गए आपने गए इसकी आवाज़ सुनी, इसका गए धमाका कुछ ज़्यादा आवाज़ तेज़ नहीं है। और गए अब देखने गए यही हमारा बाहुबली बेसिक पटाखा गन, इसकी गए आवाज़ सुनते हैं। और गए आप सब कुछ भी ट्राई ना करें, ये गए थोड़ा रिस्की हो सकता है, बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का। तो गए आपने देखा गया इसकी आवाज़ कितनी तेज़ है। और गए इस बेसिक पटाखा गन में गाइज सूतली बम से भी तेज गाइज इसके अंदर गाइज आवाज़ क्रिएट होती है, और इससे गाइज कम से कम 10 गुना ज़्यादा तेज आवाज़ गाइज इसके अंदर बजती है। और गाइज कानों में गाइज 3 की आवाज़ आ रही है। तो भाई आपने गाइज इस वीडियो में देखा कि रोल कैप्स और बेसिक पटाखा गन में गाइज कितनी आवाज़ का अंतर होता है, कम से कम 10 गुना तेज ज़्यादा गाइज आवाज़ इसने क्रिएट की है। तो गाइज आज के लिए इतना ही, हम मिलते किसी नई वीडियो में टॉपिक के साथ।